بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد میرے دینی مائیں اور بہنیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کے اندر عورتوں کا بہت بڑا ایک مقام اور مرتبہ رکھا ہے۔ اسی لیے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا کے اندر آنے سے پہلے اور نبی بنائے جانے سے پہلے عورتوں کی جو حالت تھی وہ بڑی دردناک تھی۔ عورتوں کو نہ تو سماج کا حصہ گنا جاتا تھا، ان کو وراثت میں حق نہیں دیا جاتا تھا، ان کو صرف نوکرانی اور خدمت کرنے والی اور کام کرنے والی سمجھا جاتا تھا، یعنی بہت بڑی پریشانی تھی۔ بلکہ یہاں تک آتا ہے کہ کسی گھر کے اندر کوئی لڑکی پیدا ہوتی تو لوگ منہ بگاڑتے، اسے منحوس سمجھتے، برا بھلا کہتے، اور بات یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ جس گھر میں بھی لڑکی پیدا ہوتی اسے زندہ درگور کر دیا جاتا تھا۔ یہ عالم تھا اسلام کے آنے سے پہلے اور ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے سے پہلے۔ لیکن میری ماں بہنیں، جب دنیا میں اسلام آیا اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو نبی بنایا گیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں پر رحم فرمایا اور کہا کہ جس گھر میں لڑکی پیدا ہو تو گھر برکت کا باعث ہے۔ بلکہ یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس ماں باپ کے یہاں تین لڑکیاں ہوں اور ماں باپ ان تین لڑکیوں کی اچھی پرورش کرے، ان کو دین سکھائے، اخلاق سکھائے اور دیندار بنائے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے کہ وہ ماں باپ کل قیامت کے دن جنت میں میرے ساتھ ہوں گے۔ اشارہ کر کے دو انگلی بتائی کہ جس طرح دو انگلیاں کتنی پاس پاس میں ہوتی ہیں، ایسے ان تین لڑکیوں کے ماں باپ اور میں جنت میں اتنے قریب ہوں گے، میرے اتنا پڑوس میں ہوں گے۔ وہاں بیٹھے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین میں سے کسی نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کسی ماں باپ کے یہاں دو لڑکیاں ہو، کہا کہ ان کے لیے بھی یہی فضیلت ہے کہ وہ اپنی بچیوں کی اچھی تربیت کریں، ان کو دین سکھائے، اخلاق سکھائے، تو بھی جنت میں ہے۔ پھر کسی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کسی کے یہاں صرف ایک لڑکی ہو، کہا کہ اس کے لیے بھی یہی فضیلت ہے۔ پھر آگے وہی لڑکی جب بچپن سے جوان ہوتی ہیں، جوان ہونے کے بعد جب اس کا نکاح ہو جاتا ہے، اس کی شادی ہو جاتی ہے، تو پھر اس کے شوہر کو کہا جاتا ہے کہ اب اس لڑکی کی ساری ضرورتیں پوری کرنے کا کی ذمہ داری تیری ہے۔ جب یہ لڑکی اپنے ماں باپ کے گھر پر تھی، اپنے بھائی بہنوں کے گھر پر تھی، تو یہ شہزادیوں کی طرح زندگی گزار رہی تھی، اب تیری ذمہ داری ہے۔ اور وہی عورت جس کی شادی ہوئی ہے، جب وہ ماں کے درجے کو پہنچ جاتی ہے، جب تیسرے اسٹیج پر آ جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ اسی عورت کا مقام اور مرتبہ اتنا بڑھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اب ماں کے پیروں تلے جنت ہے۔ تو میری مائیں بہنیں، آپ ذرا سوچے اور سمجھے کہ عورتوں کا مقام اور مرتبہ کتنا ہے۔ ایک لڑکی کی جب پرورش کی جاتی ہے، اس کو دیندار بنایا جاتا ہے، اس کے اخلاق سنوارے جاتے ہیں اور اس کو بڑا کیا جاتا ہے، تو اس کی وجہ سے وہ لڑکی اپنے ماں باپ کو جنت میں لے جاتی ہے۔ وہی جب وہ خود شادی شدہ ہو جاتی ہے، تب اسے موقع ملتا ہے کہ وہ اپنے شوہر کی خدمت کر کے خود جنت کمائے۔ اور وہی لڑکی جب ماں بن جاتی ہے،
एक और मकाम पर पहुंच जाती है तो फिर उसकी औलाद को कहा जाता है कि तुम अपने माँ बाप की माँ की खिदमत करो और जन्नत कमाओ। तो मेरी मां बहने अब ज़रा सोचे कि कभी एक ही औरत अपने माँ बाप को जन्नत में ले जाती है तो कभी अपनी औलाद को जन्नत में ले जाती है। ये मकाम और मर्तबा मेरी मां बहने अल्लाह तबारक व ताला ने आपको अता फरमाया है और कितनी बड़ी जिम्मेदारी से आपको सबूकदोश कर दिया, अलग कर दिया। मर्दों को कहा गया तुम्हें बाजारों में जाना है, दर दर की ठोकरें खाना है, आपको कमाने के लिए जाना है और अपने घर की औरतों और मस्तूरात की ज़रूरत को तुम्हें पूरा करना है। औरतों को कहा गया कि तुम्हें इस बड़ी जिम्मेदारी और बोझ को नहीं उठाना है, तुम्हें इसलिए नहीं बनाया गया है। इसीलिए मैं अक्सर कहा करता हूँ कि जब औरत अपने माँ बाप के घर पर होती है शादी से पहले तो एक शहजादियों की तरह ज़िंदगी गुजारती है, वही औरत जब अपने शौहर के घर पर आती है तो वो रानी बनकर ज़िंदगी गुजारती हैं और जब वो माँ बन जाती है उस घर की बड़ी औरत बन जाती हैं तो फिर वो मलिका बनकर ज़िंदगी गुजारती हैं। और ये मकाम और मर्तबा मेरी मायर बहने अल्लाह ताला ने आपको दिया है। शादी से पहले भाई और बाप को कहा गया कि इसको शहजादी की तरह रखना है, शौहर को कहा गया उसको रानी की तरह रखो, जब वो माँ बन जाती हैं तो बेटों को कहा तुम्हारी माँ है उसको मलिका बनकर रखो। तो मेरी मां बनी ये मकाम और मर्तबा जब अल्लाह तबारक व ताला ने इतना बड़ा मकाम और मर्तबा दिया है, अब इसकी कदरदानी ये है कि हम अल्लाह तबारक व ताला के अहकाम को पूरा करें, वैसी ज़िंदगी गुजारें जो ज़िंदगी अल्लाह तबारक व ताला चाहते हैं कि जिस ज़िंदगी गुजार कर हम सीधे जन्नत में जाएं। क्योंकि मेरी मां बहनें दुनिया के अंदर सिर्फ इसलिए नहीं आए हैं कि एक अच्छा सा घर बन गया, उसमें एसी लग गई, घर में अच्छे अच्छे गद्दी और तकिए आ गए, इसी तरीके पर एक अच्छी सी गाड़ी आ गई घूमने फिरने के लिए। नहीं मेरी मां बहनें, सिर्फ दुनिया में खाने पीने के लिए, बनने और संवरने के लिए और घूमने के लिए नहीं आए, बल्कि अल्लाह तबारक व ताला ने हमें एक मकसद के लिए भेजा है। वो ये है कि हम जैसी अल्लाह तबारक व ताला चाहते हैं वैसी ज़िंदगी गुजार कर जाएं और उसके बदले में अल्लाह तबारक व ताला ईमान वाली और मर्द और औरत को जन्नत अता फरमावे। इसीलिए मेरी मायर बहने मुसलमान औरतों के लिए आइडियल और नमूना हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी है, हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी है, दीगर अज़वाज मुताहद हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी है और कई ऐसी सहाबियात हैं जो मुसलमान औरतें के लिए आइडियल और नमूना है। मेरी मां बहनें मुसलमान औरतों के लिए आइडियल और नमूना किसी सीरियल, किसी फिल्म, किसी ड्रामास की हीरोइन नहीं है। आज बचपन ही से मेरी मां बहनें छोटी छोटी बच्चियों को भी जब फिल्म, ड्रामा और सीरियल्स वगैरह दिखाई जाती हैं और देखती हैं तो बचपन ही से इनके अंदर इन जैसों के बनने की फ़िक्र पैदा होती है। इसने फिर वो अपने बाल भी ऐसे बनाती हैं, कपड़े भी ऐसे पहनती हैं और फिर गलत चीज़ें और गलत आदतें हमारे घरों के अंदर आती हैं। लेकिन मेरी मां बहने को हदीस पाक के अंदर आता है मन तशब्बह बिकौम फहुव मिन्हुम, जो जिसके जैसी ज़िंदगी गुजारेगा अल्लाह ताला उसी के साथ कल क़यामत के दिन खड़ा करेगा। अब मेरी मां बहने अगर मुसलमान औरतों ने अपनी आइडियल और नमूना किसी फिल्म की हीरोइन, एक्ट्रेस या किसी ड्रामा की हीरोइन को बनाया है तो उस एक्ट्रेस और हीरोइन का जो हश्र होगा, उसका जो ठिकाना होगा, वही ठिकाना मुसलमान औरत का भी हो। लेकिन जिस औरत ने हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा जैसी ज़िंदगी गुजारी, हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा जैसी ज़िंदगी गुजारी, हज़रत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा जैसी ज़िंदगी गुजारी, इन औरतों को रोल मॉडल बनाया, आइडियल बनाया, इनके जैसा खाना, इनके जैसा पीना, इनके जैसे कपड़े पहनना, इनके जैसा घर में बर्ताव, तो फिर अल्लाह तबारक व ताला कल इनके साथ खड़ा करेंगे और हम सब जानते हैं कि ये औरतें जन्नत की हकदार हैं और सीधी जन्नत में जाएंगी।
इसलिए मेरी मायर बहनें, ख़ुद भी सहाबिया औरतों ने जैसे ज़िंदगी गुजारी है, हज़रत फ़ातिमा, हज़रत आयशा ने जैसे ज़िंदगी गुजारी है, वैसी ज़िंदगी गुजारने की फ़िक्र करें और अपनी छोटी छोटी बच्चियों को बचपन ही से ऐसी ज़िंदगी की आदी बनाए, इनको गलत चीज़ों से दूर रखें, इनको गलत आदतों से दूर रखें, इनको हज़रत फ़ातिमा के किस्से सुनाए, हज़रत आयशा के किस्से सुनाए, हज़रत खदीजा रदी अल्लाह ताला अन्हा के किस्से सुनाए, इनकी ज़िंदगी इनको सुनाए और बचपन ही से इनके दिलों के अंदर इन सहाबिया और अजवाज मुतहरात की मोहब्बतें इनके दिलों के अंदर रासिक कर दें। और इसी में मेरी मायर बहने हमारे घरों का हाल सुधरेगा, हमारे घरों का माहौल बनेगा। मेरी मायर बहने, एक कहने वाले ने बड़ी ज़बरदस्त बात कही कि जिस घर की औरतें पढ़ी लिखी होती हैं, समझदार होती हैं, दीनदार होती हैं, वो घर इल्म की यूनिवर्सिटी कहलाता है। इसलिए कि बच्चे का जो पहला मदरसा है वो उसकी माँ है। बच्चा 5 साल 6 साल 7 साल की उम्र के अंदर स्कूल जाता है, मदरसा जाता है, इससे पहले वो अपनी माँ के पास रहता है। और बच्चा स्कूल में 3 घंटे 4 घंटे 2 घंटे, मदरसे में 6-7 घंटे बाहर रहता है, बकिया वो 15 से 16 घंटे अपनी माँ के पास रहता है। तो मेरी मायर, आपकी जैसी ज़िंदगी होगी वैसी ज़िंदगी आपके बच्चों में आएगी। इसलिए तो कहा कि जिस घर की औरतें नेक, दीनदार, पढ़ी लिखी, समझदार होती है, उन वो घर इल्म की यूनिवर्सिटी कहलाता है। हम जो बड़े बड़े नाम सुनते हैं ना, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह, गौस पाक जिसको कहा जाता है अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, ये बहुत बड़े अल्लाह के वली हैं, बहुत बड़े अल्लाह के बुजुर्ग गुजरे हैं। अगर आप इनकी ज़िंदगी उठाकर देखें तो पता चलता है कि इनके इतने बड़े अल्लाह के वली और बुज़ुर्ग बनने के अंदर सबसे बड़ा हाथ इनकी माओं का था। इनकी माँ की ऐसी ज़िंदगियाँ थी और अपने बच्चों की ऐसी तरबियत की थी। बड़ा दिलचस्प और अजीब वाक़िया लिखा है अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में, कि एक नौजवान था जो एक मरतबा रास्ते से गुजर रहा था और अचानक एक सेब जिसको एप्पल और सफरजन कहते हैं वो देखा, उन्होंने खा लिया। अब खाने के बाद एक फिक्र पैदा हुई कि मैंने ये सेब और सफरजन खा तो लिया है लेकिन ये तो मेरा था नहीं, किसी और का था, अभी इस दरख्त का मालिक कौन है, उसको तलाश करते हुए गए। क्योंकि जब तक उस मालिक को पैसे नहीं दे दिए जाते या वो मालिक इन्हें माफ़ नहीं करता है तब तक ये तो आखिरत में वबाल बना रहेगा। एक सेब खा लिया, उसमें इतनी फिक्र हुई, तो तलाश करते करते हुए वो एक बाग के मालिक के पास पहुंचे और इसको कहा कि मैंने आपके का जो दरख्त था उसमें से जो सेब था वो मैंने खा लिया है, तो अब दो चीज़ें करें, या तो मुझे माफ़ कर दे या फिर उसकी जो कीमत है वो आप ले लें ताकि कल क़यामत के दिन मेरे लिए वबाल ना बने वरना मैं पकड़ा जाऊंगा। ये तकवा था, ये फिक्र थी आखिरत की। वो बाग के मालिक ने कहा कि मैं वैसे तो माफ नहीं करूंगा, मेरी एक शर्त माननी पड़ेगी। वो पूरा लंबा वाकया है लेकिन आखिर में उन्होंने ये कहा कि मेरी एक लड़की है जो लड़की अंधी भी है, बहरी भी है, गूंगी भी है, हाथों से लोली भी है, उससे तुम्हें शादी करनी पड़ेगी तो मैं माफ़ कर सकता हूँ। तो कहा कि मुझे कबूल है इसलिए कि अगर आपने माफ़ नहीं किया तो कल क़यामत के दिन मैं पकड़ा जाऊँगा, मैं अपने रब को क्या जवाब दूंगा। ये उस नौजवान का तकवा था कि एक सेब को माफ़ कराने के लिए इतना बड़ा कदम उठाया जा रहा है। आज तो मेरी मायर बहने कई लोगों के कितने पैसे हड़प कर लिए जाते हैं, ले लिए जाते हैं, चोरी कर ली जाती है लेकिन कोई फिक्र नहीं होती। बिलाखिर उस नौजवान की उस लड़की के साथ शादी हो गई। शादी के बाद दूसरे दिन अपने ससुर से मुलाकात हुई, कहा कि तुमने मेरी बेटी को कैसा पाया।
तो उस नौजवान ने कहा कि आपने जो कहा था वो तो सारा चीज़ें गलत थी। वो लड़की तो बिल्कुल तंदुरुस्त थी, आंखों से देखने वाली थी, कानों से सुनने वाली थी, मुंह से बोलने वाली थी, उसके पैर भी सही सालीम थे, उसके हाथ भी दुरुस्त थे, बिल्कुल बराबर थी। तो फिर उस लड़की के बाप ने कहा कि वो मैंने जो उस औरत लड़की को अंधा कहा था उसका मतलब ये था कि कभी मेरी लड़की ने गलत चीज़ों को देखा नहीं, मतलब वो गलत चीज़ों के देखने से अंधी थी। मैंने बहरी इसलिए कहा था कि उसने कभी गलत चीज़ें सुनी नहीं है। मैंने उसे गूंगी इसलिए कहा था कि कभी ज़ुबान से गलत चीज़ को बोला नहीं है और कभी अपने हाथ और पैर को गलत चीज़ों की तरफ लिया नहीं। तो ये सारी जो चीज़ें थी वो गलत बातों के अतबार से थी। तो मेरी मां बहनें देखे, एक तरफ उस नौजवान लड़के का तकवा ये है कि एक सेब को माफ़ कराने के लिए इतना बड़ा कदम उठा लिया, आखिरत की ये फिक्र तकवा था, अल्लाह का डर था, अल्लाह का खौफ था। दूसरी तरफ उस नौजवान लड़की का ये हाल है कि अपनी पूरी जवानी, जब तक बालिग होने से लेकर जवान हुई है तब तक अपनी आँखों के हिफाजत के कभी आँखों से गलत चीज़ों को देखा नहीं, अपनी कानों की हिफाजत के कभी कानों से किसी गलत बात को सुना नहीं, अपनी ज़ुबान की हिफाजत के कभी अपनी ज़ुबान से गलत बात नहीं बोली, अपने हाथों की, अपने पैरों की, मतलब सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक अल्लाह का खौफ और अल्लाह का डर और ये तकवा। जब माँ बाप में ये तकवा होता है तो फिर अल्लाह ताला इन्हीं उसी लड़की की कोख से फिर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को पैदा फरमाते हैं, जिनको लोग गौस पाक के नाम से याद करते हैं। तो मेरी मां बहनें, बच्चों के बनने में, बिगड़ने में, घर के माहौल को बनाने में और बिगाड़ने में सबसे बड़ा हाथ औरत का होता है। औरत की ज़िंदगी में जैसे दीनदारी होती है, जैसे अखलाक होते हैं, उसकी जैसी ज़िंदगी होती है वैसी ज़िंदगी बच्चों के अंदर मुंतकिल होती है। एक बड़ा दिलचस्प वाक़िया लिखा है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी अजमेर शरीफ में दरगाह है, लोग जाते हैं वहाँ, फातिहा पढ़ते हैं, इनका नाम याद करते हैं, बहुत बड़े अल्लाह के बड़े बुज़ुर्ग थे और वली थे। इनके बारे में आता है जो लोग इनसे मुसाफा करता, इनकी ज़ियारत करता, इनसे बातचीत करता वो मुतासिर हो जाता था और ईमान कबूल कर लेता था। कई लोगों ने इनके हाथ पर ईमान कबूल किया। एक मरतबा इनकी वालिदा के पास आए कि अम्मी जान, मैं जिससे बात करता हूँ, जिससे मेरी मुलाकात होती है, जो मेरी ज़ियारत करता है वो ईमान कबूल कर लेता है। माँ ने कहा बेटा ये तेरा कमाल नहीं है, मेरा कमाल है। कहा कि अम्मी जान वो कैसे? तो फिर कहा कि जब भी मैंने तुझे दूध पिलाया है कभी बग़ैर वज़ू के दूध नहीं पिलाया। जब माँ अपने बच्चे को दूध पिलाने के अंदर ये ख्याल रखती है तो उसकी ज़िंदगी मेरी मार बहने कैसी होगी? तो मेरी मार बहने जब ये ज़िंदगी होती है तो फिर अल्लाह तबारक व ताला ऐसी माओ के कोख से अल्लाह के वली पैदा फरमाते हैं। यही अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जिनका वाकया बयान किया, इनको आलिम बनने का शौक़ पैदा हुआ और इन्होंने सोचा कि मैं अब आलिम बनने जा रहा हूँ, मुझे बगदाद जाना है, क्योंकि उनका जो देहात था, गांव था, वहाँ बड़े मदरसे नहीं थे। आपने भी स्कूल पढ़ने के ज़माने के अंदर इन वाकयात को सुने होंगे, क्या ज़बरदस्त तरबियत थी। माँ ने कहा कि कुछ भी हो जाए बेटा तुझे हमेशा सच बोलना है। वो पूरा वाकया तफसील में मैं जाना नहीं चाहता, लेकिन वही बात के रास्ते में डाकुओं ने पकड़ लिया, माँ ने 40 अशरफियाँ दी थी जो एक बगल के अंदर सी कर दी थी, जहाँ किसी की निगाह भी नहीं पहुँच सकती थी, जान को भी खतरा था, सारी चीज़ें थी, लेकिन वही माँ की तरबियत का ही असर था कि बेटा हमेशा सच बोलना। उन डाकुओं के सामने बग़ैर घबराए सच बोल दिया। उसका नतीजा ये हुआ कि जब डाकू ने देखा कि इतना छोटा सा बच्चा बग़ैर डरे, बग़ैर अपने जान और माल की परवाह किए, बग़ैर सच बोलता है और हम इतने बड़े होकर बग़ैर अल्लाह से डरे ज़िंदगी गुजारते हैं, लोगों के मालों को लूटते हैं,
तो उस छोटे से बच्चे की ज़िंदगी को हाल ये देखकर वो खुद उन्होंने गुनाहों से तौबा कर ली। तो ये नेक माओं की तरबियत का असर होता है कि एक छोटे से बच्चे के ज़रिए से अल्लाह ताला ने कई डाकुओं को हिदायत से नवाजा। और अल्लाह माफ़ करे, आज मेरी मां बहनें, बात कड़वी है लेकिन सच है, आज देखा जाता है कि छोटा सा बच्चा हो या बच्ची, झूठ बोलना घर से ही सीखता है। मैं एक मिसाल देता हूँ, आमतौर पर जहाँ भी जाता हूँ, कि छोटा सा बच्चा झूठ बोलना कैसे सीखता है, अपने माँ बाप से ही। उसकी एक सीधी सादी मिसाल है कि बच्चा 2 या 3 दिन 4 दिन 1 हफ्ते तक मदरसे स्कूल या ट्यूशन नहीं गया, शादी में गया था या कोई और चीज़ थी उसको नहीं जाना था, लेकिन जब उसकी माँ या उसका बाप जब उसको स्कूल या ट्यूशन या मदरसे में रखने जाता है तो क्या कहता है? टीचर हो तो टीचर को कहता है, उसकी माँ कहती है या मल साहब को कहते हैं, मल साहब मार छोकरो बीमार है तो निकले न थो आए। अब उस बच्चे, छोटे से बच्चे को भी पता है कि मैं बीमार नहीं था, मुझे और कोई तकलीफ नहीं थी, मैं किसी और वजह से नहीं आया था। तो उस बच्चे ने, मेरी मां बहने, अपने माँ बाप से झूठ बोलना सीख लिया। वो बच्चा ये समझने लगता है, अभी 6 साल का है, 7 साल का है, 10 साल का है, वो ये समझने लगता है कि ये करना सही है क्योंकि मेरी माँ कर रही है, मेरा बाप कर रहा है, और उस बच्चे के सामने झूठ बोल रहा है। माँ जब, घर की औरत जब अपने शौहर से झूठ बोलती है, अपने दीगर रिश्तेदारों से झूठ बोलती है, तो लड़की भी अपनी माँ को समझती है, देखती है, छोटी है, 10 साल की, 12 साल की भी, 15 साल की नौजवान हो चुकी है, तो भी ये समझती है कि ये सब चलता है, ये सब जायज़ है। याद रखें मेरी मां बहनें, लड़कियाँ जो हैं वो अपने माँ जैसी ज़िंदगी गुजारती हैं, क्योंकि अपनी माँ के पास पली होती है, बड़ी होती है, अपनी माँ को देखा होता है, अपनी माँ का व्यवहार कि उस अपने शोहर के साथ कैसा है उसको वो देखती हैं, अपनी माँ के साथ कैसा है वो देखती हैं, अपने सास ससुर के साथ कैसा है वो देखती हैं, अपने रिश्तेदारों के साथ कैसा है वो देखती हैं, और उसके मुताबिक वो सारी चीज़ें सीखती है। फिर जब उसकी शादी हो जाती है और वो अपने ससुराल में जाती हैं, तो वैसी ही ज़िंदगी गुजारती है जैसी उसने अपनी माँ को देखा है। इसलिए मेरी मां बहनें, आपका जो किरदार है वो बहुत बड़ा है। आपकी ज़िंदगी आपकी अकेले की ज़िंदगी नहीं है, आपकी ज़िंदगी के ज़रिए से आपके बच्चों की ज़िंदगी के फ़ैसले होते हैं। लड़का अपने बाप की ज़िंदगी देखकर बड़ा होता है, इसलिए आपने देखा होगा कि जो बाप दुकान पर बैठकर झूठ बोलकर कारोबार करता है, तो बच्चा सारी चीज़ें देखता है, वो भी यही समझता है कि धंधे में सब चलता है, झूठी कस्में खाना, झूठ बोलना, धोखा देना। तो लड़का भी बड़ा होकर अपने बाप की तरह ही कारोबार करता है, फिर वो भी दुकान पर बैठकर झूठ भी बोलेगा, लोगों को धोखा भी देगा, झूठी कस्में भी खाएगा। माँ भी जब घर में झूठी कस्में खाती है, तो आपने देखा होगा कि उसकी लड़की भी फिर झूठी कस्में खाती है। पूरी बात का खुलासा मेरी मां बहनें ये है कि आपका किरदार, आपका मकाम और आपका मर्तबा बहुत बड़ा है। इसलिए किसी कहने वाले ने बड़ी ज़बरदस्त बात कही है कि अगर औरत चाहे तो घर को जन्नत का नमूना भी बना सकती है, और औरत चाहे तो घर को जहन्नम का गढ़ा भी बना सकती है। ये औरत के इख्तियार में है। कई ऐसे लड़के हैं कि जो कभी भी अपनी माँ बाप की बात नहीं सुनते थे, जिनकी ज़िंदगियाँ ख़राब थी, आवारा थी, लेकिन जब किसी अच्छी लड़की से इनकी शादी हो जाती है, जो 20, 22, 25 साल में जो माँ बाप नहीं कर पाते हैं, वो आने वाली लड़की 1 साल में उसको सही लाइन पर और सही रास्ते पर ले आती है। ये ताकत रखी है मेरी मां बहनें आपके अंदर अल्लाह ताला ने, वो जज्बा रखा है, वो कुव्वत रखी है। आपको याद होना चाहिए कि इस्लाम में सबसे पहले शहीद होने वाला कोई हो तो एक औरत थी, हजरत सुमैया रज़ी अल्लाह ताला, मर्दों से भी पहले, सबसे पहले कि कोई शहीद हुआ है, सबसे पहले किसी ने अगर इस्लाम कबूल किया है, मर्दों से भी पहले, अबू बकर सिद्दीक हो, हज़रत अली हो, सबसे पहले एक औरत थी, वो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा थी। सबसे पहले अगर किसी ने इस्लाम की खातिर अपना जान माल सब कुछ कुर्बान किया, वो भी औरत थी। जब अल्लाह के नबी सल्लम ईमान ले आया, और ईमान लाने के बाद अल्लाह के नबी सल्लम को जब नबूवत मिली, और नबूवत मिलने के बाद हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आई है,
तो इस्लाम के खातिर पहले से वो तो अल्लाह के नज़र पर जान और माल के अतबार से क़ुरबान थी, लेकिन नबूवत मिलने के बाद अपना माल सारा अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के हवाले कर दिए। ये एक औरत थी सबसे पहले कुर्बानी देने वाली, अपना माल लुटाने वाली इस्लाम के खातिर। सबसे पहले अगर किसी ने हिजरत की है, अपने घर बार को अपने वतन को छोड़ा हो इस्लाम के खातिर, वो भी औरत थी, हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, कि एक अल्लाह के हुक्म को पूरा करने के लिए एक बयाबान जंगल के अंदर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम इनको रख कर गए थे। तो मेरी मायर बहने, आपका बहुत बड़ा किरदार है, आपकी बहुत बड़ी तारीख़ है, आपकी बड़ी कुर्बानियाँ हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का आपने नाम सुना होगा, बड़े जलीलुल कद्र सहाबी थे, वो भी एक औरत की वजह से ईमान लाए, अपनी बहन की कुर्बानी का नतीजा था कि वो लहू लुहान हुई, वो कुरान शरीफ इनके पास से सुना और ईमान ले आए। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत बड़े सहाबी हैं, अल्लाह के रसूल ने अपनी दोनों दो दो बेटियाँ उनके निकाह में दी थी और ये कहा था कि अगर अल्लाह ताला ने मुझे और भी बेटियाँ दी होती तो मैं और भी इनके निकाह में देता। जो बहुत बड़े बाहया थे, फरिश्ते भी इनसे शर्म किया करते, इतने बड़े सहाबी थे, ये भी ईमान लाए एक औरत की वजह से, इनकी फूफी की वजह से। तो मेरी मायर बहने, आपका बहुत बड़ा किरदार है, इसलिए औरत को चाहिए कि औरतों मुसलमान औरतों को चाहिए कि अपनी ज़िंदगी के बदलने के फैसले करें, घरों के अंदर से उन तमाम चीज़ों को निकालें जिन चीज़ों से घरों का माहौल बिगड़ता है, जवान बच्चियों का माहौल बिगड़ता है। बड़ी दुख की बात है मेरी मायर बहने, आज औरतों के अंदर सीरियल्स ड्रामास इन चीज़ों के देखने का बड़ा शौक़ है और आमतौर पर पड़ोसी मुल्क की सीरियलें ज़्यादा देखी जाती हैं, कहाँ देखे तो इस्लामिक है, मुसलमान की बनी हुई है, लेकिन मेरी मार बनी याद रखे, सीरियल सीरियल होती है, जहर जहर होता है, फिर कोई भी उसका बनाने वाला हो, जहर बनाने वाला मुसलमान हो तो भी उसका वही असर होता है कि वो इंसान को मार देता है, और अगर गैर मुस्लिम बनाता है तो भी उसका वही असर होता है कि वो मार देता है। ऐसे फिल्म हो, सीरियल हो या ड्रामा, मुसलमान बनावे तो भी वो जहरीला है और गैर मुस्लिम बनावे तो भी मेरी मार बहने जहरीला है। इसलिए अपने घरों से मेरी मार बहने इन चीज़ों को ख़त्म करें। जब तक हमारे घरों से ये टीवी सीरियल और उसमें देखी जाने वाली फिल्में ड्रामास ये सारी चीज़ें नहीं निकलेगी, तब तक मेरी मार बहने हमारी औरतों की ज़िंदगियाँ दुरुस्त नहीं होगी, हमारे घरों का माहौल नहीं बनेगा, हमारे घरों की नौजवान लड़कियों का माहौल नहीं बनेगा। आज आए दिन मेरी मार बहने जो वाकया सुनने को मिलते हैं, बड़ा दुख होता है, बड़े अफसोस होता है, कई नौजवान लड़कियों के अकीदे और ईमान के मसले मेरी मार बहने खड़े हो जाते, यूँ होते हैं। ये वहीं से आता है, फिल्मों से, सीरियल से, ड्रामास से। इसलिए मेरी मार बहने अपनी ज़िंदगी को हज़रत फ़ातिमा, हज़रत खदीजा, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसी बनावे, घरों के अंदर तालीम करे, उन तालीम के ज़रिए से ये सारी चीज़ें मेरी मायर बहने पैदा होगी। जब अल्लाह के नबी की हदीस पढ़ी जाती है, सहाबिया औरतों की ज़िंदगियां घरों में पढ़ी जाती हैं, घर के अंदर रात को मुस्तकिल एक वक्त तय करें, अपने बच्चों को वक्त दें, आधा घंटा, पौना घंटा, शुरू में आप 15 मिनट लें, लेकिन उस वक्त ये काम करें कि उस 15 मिनट से लेकर आधे घंटे के अंदर कोई और काम नहीं होगा, न कोई घर का काम होगा, न कोई मोबाइल लेकर बैठेगा, बस यही तालीम होगी और दीन का मुजाकरा होगा। ये सारे वाकियात और किस्से छोटे छोटे बच्चों के सामने, बच्चों के सामने कहे जाएंगे। मैं आपको एक और वाकया बताता हूँ, यूरोपियन ममालिक के अंदर हमारे मुसलमान नौजवान लड़के और लड़कियाँ कॉलेज में जाया करते थे, जिन्होंने कई एतबार से कोशिश की कि इनको इस्लाम से मुर्तद करे, ये इस्लाम पर बाकी न रहे, लेकिन ये लोग कभी इस्लाम से मुर्तद नहीं होते थे। इन्होंने जायज़ा लिया कि ऐसा क्यों हमारे कॉलेज में आते हैं, हमारे स्कूलों में आते हैं, हम इनको कितना भी समझाते, कितनी भी मेहनत करते हैं, लेकिन वो अपने मज़हब और अपने ईमान से ही फिरते नहीं हैं, क्या वजह है? इन्होंने जब रिसर्च किया और जायज़ा लिया तो पता चला कि इनके घर की माएँ दीनदार हैं, नेक हैं, और इन माओं की तरबियत का ये असर है।
तो फिर इनकी एक कमेटी बनी और उन्हें सोचा गया कि ऐसा क्या करें कि मुसलमान औरतों का घरों से माहौल ही ख़राब हो जाए, मुसलमान औरतों की घरों के अंदर से नमाजें चली जावे, जिक्र चला जावे और एक दीनी माहौल ख़त्म हो जावे। क्योंकि जब घरों में माहौल ख़त्म हो जाएगा तो बच्चा जब घर से तरबियत होकर नहीं जाएगा और जब ऐसे ख़राब माहौल में जाएगा तो रंग जाएगा वहाँ। उस ज़माने में मोबाइल तो नहीं थे, लेकिन उस वक्त सबसे पहले इन्होंने ये टीवी को ईजाद किया कि ये जो टीवी है इन टीवियों को हर घर में रख दिया जावे कि जिन चीज़ों में ये माया मुब्तला हो जाएगी, फिल्में देखने में, ड्रामास देखने में, तो वो अपने बच्चों की तरबियत से भी अलग हो जाएगी। और मेरी मार्बिन यही हुआ, इन्होंने हर घर में टीवियाँ रखी। जब टीवियाँ चली गई तो अब हर घर में छोटा मोबाइल आ चुका है, मोबाइल मतलब छोटी टीवी आ चुकी है, टीवी से भी ज़्यादा फास्ट मेरी मार बहने मोबाइल है। और आज यही देखा जाता है कि माएँ अक्सर मोबाइल के अंदर मुब्तला होती हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि माँ की ज़िंदगी से भी दिन निकलता जा रहा है और इनकी जो जिम्मेदारी थी बच्चों की तरबियत की वो जिम्मेदारी भी पूरी नहीं हो रही। आज सबसे बड़ा मसला ये है कि बच्चों को माएँ वक्त नहीं देती हैं। इसलिए मेरी मार बहने आजिज़ाना गुजारिश है कि अगर अपने बच्चों के ईमान और अकीदे को सलामत रखना है, इनकी ज़िंदगी में दीन बाकी रखना है, इनको हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़, हज़रत उमर अब्दुल क़ादिर जिलानी जैसे बड़े बुज़ुर्ग और अल्लाह वाले बनाने हैं, तो ज़रूरी है कि इन बच्चों की बचपन से ही से तरबियत अच्छी की जाए, इनको गलत चीज़ों से दूर रखा जाए। लेकिन इससे पहले मेरी मार बहने आपको अपनी ज़िंदगी को सुधारना होगा, बनाना होगा। आपकी जिम्मेदारी है कि आप अपने घर का माहौल कैसा बनाती हैं। इसलिए आमतौर पर नमाजें तो हर घर में पढ़ी जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन फिक्र ये करना है कि घर में जो नौजवान लड़की हैं इनकी नमाजों की ज़्यादा फिक्र करना है। जब माँ खुद वुजू करके नमाज पढ़े तो अपनी नौजवान बच्ची का भी ध्यान रखे, उसने नमाज पढ़ी है या नहीं पढ़ी है। बल्कि अल्लाह के नबी फरमाते कि जब लड़के या लड़की की उम्र 7 साल की हो जावे तो उसको नमाज पढ़ने का हुक्म करो, और जब 10 साल के हो जावे नमाज ना पढ़े तो फिर इन पर तंबी करो, इनकी बाज़ पुर्स करो क्यों नमाज नहीं पढ़ी। आमतौर पर देखा जाता है कि घर की बड़ी औरतें नमाज पढ़ती हैं, बड़ी उम्र की पढ़ते हैं, लेकिन नौजवान औरतों में बड़ी सुस्ती होती है। इसलिए मेरी मार बहने आप जब भी नमाज पढ़ें तो 7 साल 10 साल की बच्ची है, 12 साल की, 15, अपने साथ लेकर नमाज पढ़े, बचपन ही से इनके अंदर नमाज की आदतें आएगी। और एक कोताही ये भी होती है, जब किसी शादी ब्याह के मौके पर चले गए, बाजार में चले गए तो भी नमाजें कज़ा हो जाती, कोई फिक्र नहीं होती। मैं मिसाल देकर समझाता हूँ कि अगर 4 बजे बाजार जाना है या 3 बजे बाजार जाना है तो जोहर की नमाज वैसे ही बाज़ार जाने की तैयारी के अंदर चली जाती है, मौका ही नहीं मिलता क्योंकि बाजार खाना बनाना है, खाना बनाने के बाद फिर बाज़ार कपड़े धोने मतलब बर्तन मांजने और फिर बाज़ार जाना है, तो इसमें जोहर की चली जाती है। और आमतौर पर देखा गया 3-4 बजे औरतें बाज़ार जाती हैं तो मगरिब से पहले नहीं आती है, असर की नमाज भी बाज़ार में और मगरिब की नमाज के बाद आए हैं, फ़ौरन खाना बनाना है, मर्द हज़रात खाने के लिए आएंगे तो मगरिब भी चली गई। और रात को ईशा की नमाज, कि आज बहुत थक कर आए हैं, पढ़ी नहीं जा रही है, बाज़ार में घूम कर आए तो ईशा की नमाज भी गई और सुबह फजर में तो उठा ही नहीं जा रहा है। तो कभी कभार मेरी मार में नहीं होता है कि सिर्फ बाज़ार जाने की बुनियाद पर 5 नमाजें कज़ा हो जाती हैं, हाँ हो सकता है 2 हो 3 हो, लेकिन ऐसा देखा गया है। तो नमाज तो मेरी मार बहने किसी भी हाल में माफ़ नहीं है, नमाज पढ़ी जाती है, ऐसा नहीं कि हर घर में पढ़ी जाती है, लेकिन उसको पाबंदी के साथ पढ़ना, वक्त की पाबंदी के साथ पढ़ना, अव्वले वक्त के अंदर उसको पढ़ना, आखिरी वक्त के अंदर न पढ़ना, और पाबंदी के साथ पढ़ना, चाहे शादी ब्याह का मौका हो, चाहे मौत मैयत का मौका हो, चाहे बाजार जाने का तकाजा हो, कुछ भी हो जावे लेकिन हमारी नमाज बिल्कुल कज़ा ना हो, क्योंकि एक नमाज कज़ा होने पर कितने करोड़ बरस जहन्नम में जलना पड़ता है। इसलिए आज की जो बात है उसमें पहली बात यह है कि आपका किरदार बहुत बड़ा किरदार है, आपकी जैसी ज़िंदगी होगी और आपके जैसे अखलाक होंगे वैसा किरदार, वैसे अखलाक आपके बच्चों में आएंगे, आप जैसा अपने घर का माहौल बनाएगी वैसा घर का माहौल बनेगा।
बच्चे के बनने के अंदर, बच्चों के बिगड़ने के अंदर सबसे बड़ा रोल माँ का होता है। एक तो बात यह है, दूसरी बात यह कही गई कि नमाजों की पाबंदी, जिसमें खुसूसन कहा गया कि अपनी जवान बच्ची को साथ में लेकर नमाज पढ़े। आमतौर पर मेरी मां बहनें, यह भी देखा गया है असर की अजान हो रही है, ईशा की अजान हो रही है, घर में जवान बच्चा और बच्ची मोबाइल लेकर बैठे हुए हैं, लेकिन माँ या बाप की पेशानी पर बल तक नहीं पड़ता कि अपनी जवान बच्चे और बच्ची को कहें कि बेटा मोबाइल रख और नमाज पढ़। यहाँ अजान हो रही, यहाँ बच्चा मोबाइल लेकर बैठा है, गेम खेल रहा है, फिल्में देख रहा है, यहाँ सब लोग मस्जिद से नमाज पढ़ के बाहर आ रहे हैं, बच्चा अभी तक घर में बैठा हुआ मोबाइल लेकर बैठा है। ये मेरी मायर बहनें आपकी जिम्मेदारी है, जैसे ही अजान हो जावे आप अपने बच्चे को हुक्म करें कि बेटा मोबाइल रख दे, अब नमाज का वक्त हो चुका है, अपने सारे कामकाज छोड़ दें, जा वजू कर, मस्जिद में जा और अल्लाह की इबादत करके फिरा। ये मेरी मायर बहनें आपकी जिम्मेदारी है। सुबह फजर की नमाज में पूरा घर सोया हुआ होता है, कई अक्सर देखा गया है कि कुछ घर के अंदर बूढ़ी औरतें नमाज पढ़ लेती, वरना मर्द भी सब सोए रहते हैं। नहीं मेरी मायर बहनें, आपकी जिम्मेदारी, आप इन सबको उठाए अच्छे अंदाज से, खुसूसन अपने नौजवान लड़के और लड़की को उठाए। तो एक तो नमाज की पाबंदी करना है, जिसमें कहा कि फिक्र ये करना है घर के अंदर जो बच्चे हैं और नौजवान हैं वो कैसे नमाज पढ़ने वाले बन जाए, इसकी फिक्र करना है। एक उसके दरमियान में एक हदीस पाक याद आ गई, अल्लाह के नबी सलाम फरमाते कि जब इंसान मर जाता है तो मर जाने के बाद सारी चीज़ें यहाँ छूट जाती हैं, बंगला हो, गाड़ी हो, पैसा हो, सोना हो, चांदी हो, सब छूट जाता है। आपने कभी मेरी मायर बहनें ये सुना कि फुला आदमी मर चुका है, उसका 1.5-2 करोड़ का बंगला है, बड़ी खून और पसीने की कमाई से उसने बनाया है, चलो उसको उसी बंगले में दफन कर दो। कभी ये सुना कि एक औरत मर गई, उसका 20-25 तोला सोना जमा किया हुआ था, बड़ी मेहनत से उसने जमा किया है, चलो उसकी कब्र में वो सोना रख दो। कभी ऐसा सुना कि आदमी के घर के अंदर एसी थी, वो पूरी ज़िंदगी एसी में रहा है, मखमल के गद्दों पर रहा है, वो बेचारा मिट्टी में कैसे सोएगा, चलो उसकी कब्र में एसी फिट कर दो, उसकी कब्र में मखमल के गद्दे और तकिए रख दो ताकि उसको गर्मी ना लगे कब्र में। कभी ऐसा हुआ? नहीं हुआ। वो जैसा आया था वैसा उसको कब्र में सुला दिया जाता है। इससे मेरी मायर बहनें क्या पता चला कि ये सब रौनक दुनिया की है, सब छूट जाएगी, बड़ा बंगला भी छूटेगा, सोना चांदी भी छूटेंगे, जमा किए हुए पैसे भी छूटेंगे, सब छूट जाएगा। बल्कि आपको दिलो जान से चाहने वाला आपका शोहर भी आपको कब्र में उतार कर अपने घर पर आकर अपनी जिंदगी में मस्त हो जाएगा। आपका बेटा जो आपकी उंगली पकड़कर चलना सिखा था, जो आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था, जिसको आपने 9 महीने तक पेट में रखा था, वो लड़का भी जब मरने के बाद कब्र में रखकर अपने घर पर आकर अपने कामों में मस्त हो जाता है। कोई पुरसाने हाल नहीं होता, वहाँ तो अकेले जाना है और अकेले अपनी ज़िंदगी का हिसाब देना है, मुनकर नकीर के सवाल का जवाब देना, तो सब छूट जाएगा। अल्लाह के नबी फरमाते कि 3 चीज़ें कब्र में साथ आती हैं, सब छूट जाता है दुनिया में, कान सोना चांदी बंगला गाड़ी सब कुछ। पहली चीज़ अपने किए हुए आमाल काम आते हैं, नमाजें काम आएगी, रोज़े काम आएंगे, ज़कात काम आएंगे, दीन के किए हुए काम काम आएंगे, सदका खैरात किया हुआ काम आएगा, किसी को भलाई का हुक्म दिया वो काम आएगा, किसी को कोई अच्छा रास्ता बता दिया वो काम आएगा, यानी भलाई और नेकी के जितने भी काम हैं वो सब कब्र में काम आएंगे। वो एक इंसान की शक्ल में, खूबसूरत इंसान की शक्ल में आएंगे और आप कब्र में आपकी हिफाजत करेंगे। दूसरी चीज़ सदक़े जारिया, कि दुनिया में रहते हुए ऐसा कोई काम करके गए कि जो काम सदियों तक सालों तक चलता रहेगा तो उसका सवाब भी कब्र में मिलता रहेगा। कोई मदरसा बना दिया या मदरसे में पैसे दे दिए, मस्जिद बना दी मस्जिद में पैसा दे दिया, अपने बच्चे को हाफिज़ आलिम बना दिया, जब तक वो हाफिज़ और आलिम नमाज़ें पढ़ता रहेगा, इसी तरीके पर कई और को किसी और को हाफिज़ बनाया और लोगों को आलिम, वो सिलसिला चलता रहा और क़यामत जब चलता रहेगा इसका सवाब उस औरत को मिलता रहेगा। तो एक तो है सदक़े जारिया, ऐसा कोई काम करके जावे कि आपके चले जाने के बाद भी आपको कब्र में सवाब, ये इन्वेस्टमेंट है। जैसे आज होता है कि भाई इतने पैसे हैं तो चलो बैंक में रख दो काम आएगा,
ये इन्वेस्टमेंट या पैसे हैं तो किसी कारोबार में लगा दो, बैंक में तो फिर भी पड़ा रहता है, और कारोबार में लगाएंगे तो फिर बढ़ता ही रहेगा। 1 लाख है तो चलो फूला दुकान में दे दिया, वहाँ दे दिया, हर साल नफा आता रहेगा, हर महीने नफा आता रहेगा, ये सोचता है हर इंसान। तो मेरी मार बहने, कब्र में भी ज़रूरत पड़ेगी, आखिरत में भी ज़रूरत पड़ेगी, वहाँ तो पैसा चलेगा नहीं, वहाँ की करेंसी ही आमाल होंगे, वहाँ तो पुल सिरात से गुजरने के लिए भी आमाल चाहिए, वहाँ जन्नत में जाने के लिए भी आमाल चाहिए, तराजू में तोलने के वक्त भी आमाल चाहिए, वहाँ की करेंसी आमाल होगी, तो आमाल काम आएंगे। दूसरी चीज़ सदके जारिया काम आएगा, और तीसरी चीज़ नेक औलाद काम आएगी। एक हदीस में है कि वो औलाद जो अपने माँ बाप के लिए दुआ करे, लेकिन मुहद्दिसीन ने लिखा है कि अगर औलाद नेक है, दिनदार है, तो चाहे अपने माँ बाप के लिए दुआ करे या ना करे, ये उनके माँ बाप के लिए सदके जारिया है। ये जितनी भी नमाजें पढ़ेंगे, रोज़े रखेंगे, दीन के काम करेंगे, उसका सवाब इनके माँ बाप को मिलता रहेगा। अब मेरी मार बहने, आपको फैसला करना है, क्या आपको मरने से पहले ऐसी औलाद छोड़कर जाना है जो आपके चले जाने के बाद आपको इसाले सवाब करे, आपको कुरान पढ़कर आपके नाम पर सदका करे, आपके नाम पर खैरात करे, आपके लिए इसाले सवाब करे, आपको अपनी दुआओं में याद रखे, मस्जिदों में जाकर नमाजें पढ़े, या फिर ऐसी औलाद छोड़कर जाना है जो कभी मस्जिद का रुख ही नहीं करती, जिसको अपने लिए मांगने की फुर्सत नहीं है, अपने लिए मांगने का वक्त नहीं है, वो अपने माँ बाप के लिए क्या मांगेगी? जिसको खुद अपने मरने की फिक्र नहीं है, अपनी आखिरत की फिक्र नहीं है, अपने माँ बाप के लिए कब्रिस्तान में जाकर फातिहा क्या पढ़ेंगे, अपने माँ बाप के लिए दुआ क्या करेंगे? तो ये भी बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट और नफ़े की चीज़ है, अपनी औलाद की तरबियत करना। एक बीच में हदीस आ गई थी तो कह दी, इसलिए मेरी मान बचपन ही से अपने बच्चों को नमाजों का आदि बनावे। एक आखिरी बात है, वो ये है कि आम तौर पर मस्तूरात और औरतों के जो गुनाह के काम होते हैं वो ज़बान से होते हैं, मर्द जो ज़्यादा गुनाह करता है वो आँखों से करता है, और औरत जो गुनाह के काम ज़्यादा करती है वो ज़ुबान से करती है। ज़ुबान बहुत छोटी चीज़ है मेरी मार बहने, लेकिन उससे निकलने वाले गुनाह बहुत ज़्यादा है। एक हदीस पाक के अंदर आता है कि बाज़ मरतबा कोई इंसान अपनी ज़ुबान से इतनी अच्छी बात कर लेता है, उसको पता भी नहीं कि मैंने इतनी अच्छी बात की है, लेकिन वो बहुत अच्छी और अल्लाह ताला को इतनी पसंद आती कि अल्लाह ताला उस बात की बदौलत उसके लिए जन्नत का फैसला कर देते हैं। और कभी कभार अपनी ज़ुबान से इतनी घटिया और ख़राब बात इंसान निकाल देता है, वो उसे मामूली समझता है, उसको पता नहीं कि इतनी ख़तरनाक बात है, लेकिन वो अल्लाह ताला को इतनी नापसंद आती है कि उस बात की बदौलत उसके लिए जहन्नम का फैसला हो जाता है। इसीलिए एक हदीस के अंदर आता है कि जब इंसान जब सुबह को उठता है तो उठने के बाद उसका जो जिस्म है पूरा वो ज़ुबान से रिक्वेस्ट करता है कि देख अगर तू सही चली तो हम सही सलामत हैं, अगर तू फिसली तो हम सब गए। इसलिए कि कई मर्तबा इंसान अपनी ज़ुबान से ऐसे अल्फाज बोल देता है कि मार भी खानी पड़ती है, ज़ुबान बकवास ज़ुबान करती है लेकिन सज़ा पूरे जिस्म को भुगतनी पड़ती है। इसलिए मेरी मार बहने, ज़बान की हिफाजत, इसलिए अल्लाह ताला ने उसको दो कवर के अंदर बंद रखा है। पहला जो कवर है दांतों का है, दूसरा होठों का है, और जो चीज़ जितनी कवर के अंदर बंद होती है वो उतनी कीमती होती है। ये इस बात को समझाने के लिए कि बग़ैर ज़रूरत के उसको न खोला जाए, दो कवर के अंदर बंद है। तो मेरी मार बहने, ये जो ज़ुबान है अल्लाह तबारक व ताला ने कुरान की तिलावत के लिए दी है, अल्लाह का जिक्र करने के लिए दी है, अच्छी बातों को बोलने के लिए दी है, अच्छी बात लोगों को समझाने के लिए दी है, ये दीन के कामों में खर्च करने के लिए, ये ज़बान झूठ बोलने के लिए, किसी की गिबत करने के लिए, किसी को ताना जिसको हम गुजराती ज़ुबान में कहते हैं मैंने मारने के लिए नहीं है। औरतों के अंदर ज़बान से सबसे ज़्यादा गुनाह का काम जो होता है वो झूठ बोलना होता है, जैसे अभी बात हुई। इसको मेरी मार बहने कोई झूठ को गुनाह समझता ही नहीं है, हालांकि याद रखें जो सबसे बड़े तीन गुनाह हैं, पहला गुनाह शिर्क करना, अल्लाह के साथ किसी को भागीदार मानना, ये सबसे बड़ा गुनाह है, उसके लिए तो सज़ा हमेशा हमेश के लिए जहन्नम है। दूसरा जो सबसे बड़ा गुनाह है अपने माँ बाप की नाफरमानी करना, और तीसरा जो सबसे बड़ा गुनाह है वो झूठ बोलना, झूठी गवाही देना, बहुत बड़ा गुनाह है। जैसे आप मेरी माँ बहने, सब दिन शराब पीना बहुत बड़ा गुनाह है,
सुअर का गोश्त खाना गुनाह है, सूद खाना गुनाह है, इतना ही बड़ा गुनाह झूठ बोलना भी है। जैसे वो बड़े गुनाह हैं तो ऐसे ही झूठ बोलना भी गुनाह है। लेकिन मेरी मार बहन कोई उसको जो गुनाह समझता ही नहीं है। घर में देखो तो बाप भी बात बात पर झूठ बोलता है, अपनी बीवी से झूठ बोलता है, बीवी अपने शोहर से झूठ बोलती है, लड़के अपने माँ बाप से, माँ बाप अपने बच्चों से झूठ बोलते हैं। जैसे मिसाल देकर समझाया कि बाप दुकान पर बैठकर झूठ बोलता है तो बच्चा वो भी झूठ बोलना सीखता है, माँ झूठ अपने शोहर के सामने बोलती है तो उसकी लड़की भी झूठ बोलना सीखती है। एक हदीस पाक के अंदर यहाँ तक आता है कि जो मर्द या औरत झूठ बोलते हैं तो उसके जिस्म से इतनी ख़तरनाक बदबू आती कि फरिश्ते एक मील दूर उससे चले जाते, हमें पता नहीं चलता। एक हदीस में आता है कि जो इंसान सच बोलता है, हमेशा सच बोलने की कोशिश करता है और सच बोलने की फिराक में लगा रहता है तो अल्लाह ताला आसमानों पर लिख देते हैं सिद्दीक, और फिर फरिश्तों के ज़रिए से लोगों के दिलों में बात डाल देते कि सच्चा आदमी है, और लोग भी फिर तारीफ़ कहते भी हैं कि कुछ भी हो जाए ये सच है, ये कभी झूठ नहीं बोल सके, आ मानस साचो है, या कभी झूठ न बोली सके। और हदीस में है कि जो इंसान झूठ बोलता है, झूठ बोलने की फिराक में रहता है, लगातार झूठ बोलता है, हमेशा झूठ बोलता है, तो आसमानों पर उसके बारे में लिख दिया जाता है कज़्ज़ाब, झूठा आदमी है। फिर अल्लाह ताला फरिश्तों के ज़रिए से लोगों के दिलों में बात डाल देते कि झूठा है। इसलिए आपने देखा होगा कि जब कोई औरत बहुत ज़्यादा झूठ बोलती है, उसकी आदत बन जाती है, फिर वो दूसरी औरतों से जब बात भी करती है तो औरत कहते हैं क्या तो झूठी है, एनी बात ना बात सांभड़ा, एनी तादत पड़ी गई झूठ। तो बाज़ मरतबा वो जब सच भी बोलती है तो लोग भी उसकी बात का भी एतबार नहीं करते, कहते क्या तो झूठी है। ये वैसे ही नहीं हुआ मेरी मार मैंने, उस औरत ने इतना झूठ बोला, इतना झूठ बोला कि लोगों के दिलों से उसका एतबार भरोसा ही ख़त्म हो गया। ये फरिश्तों के ज़रिए से लोगों के दिलों में बात डाली, ये मेरी अपनी बात नहीं, हदीस पाक का खुलासा है। इसलिए मेरी मार मैंने ज़ुबान के गुनाह में से एक गुनाह है झूठ बोलना, इस गुनाह को ख़त्म करें। आप ख़ुद भी हमेशा सच बोलें, जैसे अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का वाक़िया बयान किया कि सच में हमेशा नजात है। कभी कभार मेरी मार बहने झूठ की वजह से बने बने बनाए और बसे बसाए घर उजड़ जाते हैं, मियाँ बीवी के दरमियान में तलखी पैदा होती हैं, सास बहू के दरमियान में झगड़े पैदा होते हैं, उसमें झूठ शामिल है। इंसान यूँ समझता है, जैसे कहावत भी है कि एक झूठ सौ झूठ बोला है, इंसान जब एक झूठ बोलते हैं तो उसको बचाने के दूसरा, दूसरे को बचाने के लिए तीसरा, वैसे सौ झूठ बोलता है। और ये बातें हैं कि इंसान गुनाह का काम करने के बाद उसको छुपा नहीं सकता है, वो एक न एक दिन पकड़ा जाता है, वो झूठ भी पकड़ा जाता है। क्या फ़ायदा कि एक झूठ बोला, वो झूठ को बचाने के लिए सौ झूठ बोले गए और आखिर में फिर इंसान जलील हुआ, लोगों के सामने रुसवा हो गया और पकड़ा गया झूठ बोलते हुए। तो फिर झूठ बोलना ही क्यों मेरी मार मैंने। तो एक जुबान के गुनाह तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन अभी वक्त है नहीं तो मैं एक ही बात कहता हूँ वही कि इब्तिदा करें आप कि हमेशा सच बोलने की आदत डालें और झूठ से परहेज़ करें, और अपने बच्चों को बचपन ही से झूठ बोलने की आदत डलवाएं। बच्चा झूठ बोले, बच्चे को समझा दें देख बेटा झूठ गुनाह है, लेकिन इससे लिए पहले ज़रूरी है कि आप झूठ को गुनाह समझें। हमने झूठ को गुनाह समझा ही नहीं है, नॉर्मल बात है, झूठ बोल दो बात ख़त्म। बाज़ मरतबा झूठी कस्में खा ली जाती है, कितनी कस्में, औरतें तो इतनी कस्में खाती है झूठ की जिसकी कोई इंतहा नहीं होती। झूठी कस्में खाना भी मेरी मार बहने बहुत बड़ा गुनाह है। तो तीन बातें बयान की आज की बात में। पहली बात कि आपका किरदार, आपका मकाम और मर्तबा बहुत बड़ा है, आपकी ज़िंदगी का असर आपके बच्चों पर पड़ता है, आपकी एक ज़िम्मेदारी है। दूसरा, नमाज़ों की पाबंदी, अपनी जवान बच्चे और बच्चियों को साथ में लेकर नमाज़ पढ़े, जवान बच्चों को मस्जिद में वक्त हो जाए तो भेजे। और तीसरी बात की कि ज़ुबान के बहुत ज़्यादा गुनाह है, उसमें गुनाह झूठ का भी गुनाह है। और आखिरी बात मेरी मार बहने ये कि आगे इज्तिमा भी आ रहा है, 20, 21, 22 तीन दिन का इज्तिमा है, तो वहाँ फ़िक्र ये करना है कि आप अपने मर्द हज़रात की तश्किल करें और इनका जहन बनाएं और इनको घर से निकलने की इजाज़त दें। अल्लाह के नबी के ज़माने में सहाबा किराम ने बड़ी कुर्बानियाँ दी, अपने आप को शहीद किया, अपना सारा मालो जान लुटाया, अपने बच्चों को कुर्बान किया। उसमें सबसे बड़ा हाथ इनकी औरतों का था कि अगर कोई मर्द अल्लाह के रास्ते में निकलने से झिझक महसूस करता या कुछ आगे पीछे मन बना लेता तो औरतें ताना देती कि देखो सब लोग अल्लाह के रास्ते में निकले हैं और तुम औरतों की तरह घर पड़े हो, तुम भी निकलो। इनको वर गलाती थी, इनका हौसला बढ़ाती थी और इनको घरों से रुखसत करती थी। तो
तो मेरी मार बहने आपकी भी जिम्मेदारी है कि 20, 21, 22 तीन दिन का जो इज्तिमा रहा है तो आप अपने शोहर का, अपने जवान बच्चे का, अपने भाई का जहन बनाकर इनको अल्लाह के रास्ते में निकालें। और आपके अंदर ये तासीर रखी जो मैंने पहले भी कहा था कि एक 22-25 साल का बिगड़ा हुआ नौजवान जो कभी नहीं सुधरा, ना उस्ताद की बात से सुधरा, ना अपने माँ बाप की बात से सुधरा, लेकिन अगर अच्छी और नेक और दीनदार बीवी उसको मिल जाती है तो एक साल के अंदर, 6 महीने के अंदर उसको सही लाइन पर ले आती है। ये औरतों का एक कमाल है। तो मेरी मार बहने आपकी बातों में, आपकी ज़िंदगी के अंदर ये तासीर रखी है कि आपकी बातों से मर्द ज़्यादा असर लेते हैं, इसलिए आप इनको हौसला दें, इन पर मेहनत करें और इनको इज्तिमा के अंदर भेजें। और एक बात आखिर में ये है कि आपके घरों के अंदर तालीम हो, उसमें मर्द से ज़्यादा फिक्र आपको करनी है। वो तो सुबह से लेकर शाम तक थके हुए होते हैं, इनको पड़ी भी नहीं होती है, आपको फिक्र करना है कि घर का कामकाज हो गया, सब फारिग हो गए, अब सबको कहो चलो बैठ जाओ, अब वक्त हो चुका है तालीम का। मर्द को कहो कि आप भी मोबाइल रख दो, 1-2 दिन 3 दिन हफ्ता आपको कहना पड़ेगा, लेकिन एक वक्त वो आएगा कि सब उसके आदि बन जाएंगे। इब्तिदा में तकलीफ़ होगी, आपको भी तकलीफ़ होगी, घर वालों को भी तकलीफ़ होगी, लेकिन मेरी मार बहने फिर एक माहौल बनेगा, फिर खुद ब खुद वो छोटे बच्चे आपको याद दिलाएंगे, अम्मी जान तालीम का वक्त हो चुका है। कभी कभार आप भूल जाएंगे, आपका शौहर कहेगा तालीम नहीं करनी, रोज करिए ऐसे, तो वो फिर इनका भी एक मिजाज बन जाएगा, लेकिन कदम आपको उठाना पड़ेगा। इसलिए मेरी मां ने आप खुद फिक्र करें, बल्कि हमारे बड़े तो ये कहते हैं कि दूध पीता बच्चा है तो उसको भी गोद में लेकर बैठे ताकि उसके कानों में भी दीन की अच्छी, जैसे हम मोबाइल की बातें सुनाते रोना लगता है, नज़म चालू करके दे दी, कभी सॉन्ग चालू करके दे दिया, तो इस तरह दीन की बातें भी इनको सुनाएं। ये चंद मोटी मोटी बातें थी। अल्लाह मुझे और आपको कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक दे। मैंने आपस में तश्कील कर लिया और तश्कील करने के बाद जो नाम आ रहे हैं आपको नसीब पर पहुँचा दे रहे हैं, और ख़ास तौर पर जैसे मुफ्ती साहब ने सारी बातें जिक्र कर दी है, घरों में तालीम को जिंदा करना, इश्क़ में लायक की मेहनत भी करें, दुआएं भी करें, और हो सके मुख्तसर साहित्य का भी चाहे आपको जितना भी 10 मिनट का वक्त मिले, 20 मिनट का वक्त मिले, इस नीयत से अगर नफली रोज़ा रखना चाहें तो नफली रोज़े का भी इंतजाम करें, और ख़ास दिल से दुआएं करें कि अल्लाह के इस्तेमाल को कामयाब शरीफ पढ़ ले। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम दाइमन अब्दाला हबीबिका खैरुल खल्की कुल्लिहिम, अल्लाहुम्मा फिर अंत खैरुर रहीमिन, रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब, रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना وفي الآخرة حسن وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ اللہ ہم گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، پاپی ہیں، مجرم ہیں، اللہ جیسے بھی ہیں آخر تیرے بندے ہیں، تیرے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، اللہ تو معاف فرما دیں۔ اللہ ہم تو گنہگار ہیں، تو نے خود قرآن کریم میں فرمایا واللہ غفور رحیم، اللہ بڑا معاف کرنے والا رحم فرمانے والا ہے۔ اللہ ہم گناہوں کے عادی ہیں، لیکن اللہ تو مغفرت کا عادی ہے، تو ہماری مغفرت فرما دیں۔ اللہ خاتمہ بالخیر نصیب فرما، کلمے والی موت نصیب فرما، تے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو جان جان کر عمل کرنے والا بنا دیں۔ اللہ جتنی بھی مستورات آئی ہیں اللہ بڑی قربانی کے ساتھ آئی ہیں، کسی کو سونے کا تقاضا ہوگا یا اللہ، کسی کو گھر کے کام کاج کا تقاضا ہوگا، کسی کو کہیں جانے کا تقاضا ہوگا، لیکن اللہ ہی اپنے سارے کام کاج کو چھوڑ کر صرف تیری بات کو سننے کے لیے آئی ہے۔ اللہ ان کے آنے کو قبول فرما، اللہ کہنے اور سننے کو قبول فرما، اللہ کہنے اور سننے میں جو کوتاہی اور غلطی ہو گئی اپنے شائن شان معاف فرما۔ اللہ مسلمانوں میں اتحاد، اتفاق اور جوڑ نصیب فرما۔ اے اللہ مسلمان بچے، نوجوان، نوجوان بچوں، نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں کے دلوں میں اسلام کی محبت نصیب فرما۔ اللہ ان کے دلوں کے اندر اسلام کو راسخ فرما۔ اللہ جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما۔ اللہ مانگنا بہت کچھ ہے لیکن مانگنا نہیں آتا، جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رکا وہ بھی عطا فرما۔ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اور ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اولیاء اعظام کے صدقے تو فعل میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک کہ یار جلدی نہ ہو تو سر بچہ ناشتہ